खाली है, अगर दिमाग होता तो आवाज आती। हेलो डॉक्टर जैब स्पीकिंग। डॉक्टर साहब, मेरी बीबी जिंदगी और मौत के बीच में लड़ रही है। पहले तो तू मुझे ये बताइए, इन दोनों के बीच में लड़ क्यों रही आए? है? इसका कोई लेना देना है? अरे पागल डॉक्टर, उसका लीवर खराब हुई यार। बताओ, लीवर खराब है तो उन दोनों के बीच में घुसी पड़ी है, ठीक होती तो क्या करती? हाँ हाँ, हेलो। आप फोन तो काटो गई जब तुम्हारा बहुओं पे कब्जा ही नहीं है तो। डॉक्टर साहब, एक जी आएगी, लियो। डॉक्टर साहब, अब तुम ही मेरा सहारा हो। अभी तक कौन बतावे, डॉक्टर साहब तो खुद बाकर से चल रहा है। अरे चेक करो, मेरे पति को एक आंख से नहीं दिख रहा है। अच्छा, ये कितने? एक। हाँ तो दोनों आंखों से भी एक ही दिखेगा, जाओ ले जाओ। और अगर इन्हें कल को दूसरी आंख से भी नहीं दिखा तो मैं क्या करूंगी? तो तू अपना बेच ली, बता हम मैं क्या करूँ? आँखा बेबी। हाँ, तू टेंशन मत ले, अगर मेरी दोनों आंखें भी खराब हो गई मैं तब भी तेरे आगे आगे चलूंगा। हाँ, ये अगर तेरे आगे आगे चलने लगा तो सोच लिए इसका दिमाग भी खराब हो गया। टकरा खाता चलेगा। दल्ले तेरी टांगा फाड़ दूंगी।